हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। तो दोस्तों, मैंने ये एम्पलीफायर एक कैबिनेट में सेट कर दिया है जो बी टच ऑडियो का ये मॉडल वाला है। जो इसका ये आगे का लुक है जो सारा इस तरह से है, जो लिखा हुआ है बास ट्रबल बैलेंस, और ये सारा मैंने यहाँ सेट कर दिया है। मैं अंदर से दिखा देता हूँ कैसा है। दोस्तों, इसमें ये 24/0/24 6 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाया है और उसके अंदर से 15/0/15 और 0/12 निकाला हुआ है। ये जो मैंने यहाँ ये सारा सेटअप किया है 15/0/15 ये यहाँ लगाया है। उससे ये पूजा प्लस कंपनी का जो बीटी बोर्ड है उसको पावर मिलता है प्लस माइनस वाला, ये है। उससे ये फैन को 12 वोल्ट जाता है यहाँ से। और एक एक्स्ट्रा ट्रांसफार्मर मैंने यहाँ लगाया है 1 एम्पियर का, जो ये यूएसबी कार्ड को सपोर्ट करता है। और ये वास कंपनी का पावर सप्लाई मैंने लगाया है उसमें। तो इस तरह से दोस्तों ये सारा बनाया है। और ये सारे पोटेंशियोमीटर थे उसके अंदर, जो बोर्ड के अंदर वो पीसीबी के साथ में लगाए हुए थे, जिसको निकाल कर मैंने वायर वाला उसमें कनेक्शन कर दिया, क्योंकि कैबिनेट के जो होल थे वो उससे मैचिंग नहीं हो रहे थे। तो उसको पूरा सेट करना पड़ा। करने में लगभग 1-2 दिन लग जाते हैं ये सारा करने के अंदर। और पीछे से मैंने इस तरह से ये 2 स्पीकर के लिए जैक लगा दिए, 2 यहाँ और एक यहाँ पर ये लगा दिया। और ये फैन है यहाँ पर। बस इतना है दोस्तों। और ये RCA पिन लगा दिया है। ये 2 लाइन 1 है, लाइन 2 है। और ये डायरेक्ट इनपुट देने के लिए मैंने यहाँ बनाया है। और दोस्तों, ये एम्पलीफायर और ये पूजा प्लस का बोर्ड बहुत सारा मैचिंग कर रहा है और बहुत अच्छा और क्लियर साउंड देता है। ऐसा साउंड तो मैंने बहुत कम एम्पलीफायर में सुना है। इतना क्लीन साउंड ये देता है और उसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है दोस्तों। तो पूजा प्लस के बोर्ड के साथ ये बी टच का एम्पलीफायर बहुत अच्छा सेट होता है। आप भी चाहे तो टेस्ट कर सकते हैं इतनी कम कीमत में। ये 1100 रुपये में मिलता है। और ये पूजा प्लस का तो आपको 400-500 उसका प्राइस तो ज़्यादा नहीं है, 400 रुपया प्राइस है, 400-450 रुपया प्राइस है। और शिपिंग हैंडलिंग का पैसा आपको पे करना पड़ेगा। लेकिन ये बोर्ड एम्पलीफायर के साथ में बहुत अच्छा मैच हो जाता है। साउंड भी वेरी क्लीन और बहुत बढ़िया आता है। और उसका वॉल्यूम भी पूरा खोलना नहीं पड़ा, थोड़ा वॉल्यूम खोलते हैं तो बहुत अच्छा आवाज़ उसका हो जाता है। और ये 2 स्पीकर है जो MCM कंपनी के 2 वूफर है 8 इंच के, 70 वाट RMS और 150 वाट मैक्सिमम उसमें पावर दे सकते हैं। और एक स्पेक्ट्रम का ट्विटर है और एक डॉगी साउंड का 100 वाट का उसमें क्रॉस ओवर लगाया है। तो दोस्तों, ये बहुत अच्छे सेट हो जाते हैं उसके ऊपर। अगर आप भी एम्पलीफायर बनाते हैं तो कोई भी 8 इंच का सब वूफर, एक ट्विटर और एक क्रॉस ओवर लगाते हैं, 150 वाट का 150 वाट का वूफर लगा देते हैं और साथ में एक ट्विटर और एक क्रॉस ओवर लगा देते हैं, तो दोस्तों
बहुत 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 अच्छा साउंड ये एम्पलीफायर उसमें देगा और 4 ओम्स पर बहुत अच्छा सेट हो जाता है। बड़े स्पीकर लगाने की कोई उसमें ज़रूरत होती नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से मैंने सेट किया है, जो आप देख सकते हैं। ये 24024 का पावर सप्लाई बनाना पड़ता है, सॉरी ये 15015 का आपको पावर सप्लाई बनाना पड़ेगा, प्लस माइनस वाला। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर मुझे बहुत पसंद आया और मेरा फेवरेट हो गया एम्पलीफायर। तो दोस्तों मैं उसका थोड़ा साउंड चेक करके आपको सुना देता हूँ कि उसका साउंड कैसा है। दोस्तों यही साउंड टेस्ट था। बहुत बहुत बढ़िया साउंड दे रहा है, बहुत अच्छा साउंड है। और ये पूजा प्लस का वर्जन 2 और जो भी है ये लिखा हुआ है, ये वो वर्जन 3 का बोर्ड भी बहुत अच्छा उसमें सेट हो जाता है दोस्तों। और ये एम्पलीफायर को बिना फैन से कभी चलाना नहीं। अगर बिना फैन से चलाना है तो हीट सिंक आपको बहुत लंबा और थिक हेवी हीट सिंक लगाना पड़ेगा, वरना उसके पीछे फैन लगा देते हैं तो चलता है, लेकिन बिना फैन से ये एम्पलीफायर नहीं चलेगा। इतना याद रखना ज़रूरी है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों।